सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ रैंक चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हेल्थ टॉपिक्स एंड मेडिकल रिलेटेड वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश पटेल। आप देख रहे हैं हेल्थ रैंक चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कैडेक्स कफ सिरप के बारे में, जो जायडस कैडिला हेल्थ केयर की बनावट है, यानी कि कंपनी की है, जिसकी MRP 55 रुपये। लेकिन दोस्तों ये जेनरिक डिवीज़न में आता है, इसलिए आपको 30 से 40 रुपये के आसपास बाजार से मिल जाएगी। दोस्तों बात करते हैं इसके कंटेंट की, तो यहाँ पर क्लोरफिनेरामाइन 2 mg, फिनेलेफ्रिन जो 5 mg और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन 10 mg। तो दोस्तों ये सब जो है काम। अब इसके बेनिफिट्स की अगर बात करें तो दोस्तों CPM जो है एक एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है, जो आपको सर्दी जुकाम है तो उसके अंदर भी काम करेगी। और ये फिनेलेफ्रिन है, जो आपका डिकंजेस्टन हो रहा है, यानी कि खराश आ रही है गले में या फिर नाक बंद है तो भी ये काम करती है। साथ में डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन है, जो आपका जो कफ रिलीव करती है, यानी कि खांसी है तो आपको ये भी ठीक करेगी। खास करके खांसी के लिए दी जाती है, कफ के लिए, जो कफ को निकालने के लिए। और ये काफ़ी अच्छी है, कैडिला कंपनी की ओर से, यानी ब्रांडेड है। तो दोस्तों ये अक्सर जो अभी सर्दी की ऋतु में जो प्रॉब्लम होती है ठंड के कारण, या फिर ठंडा खाते हैं या फिर कुछ तला हुआ या कुछ ऐसा खाने के कारण जो सर्दी जुकाम जो हो जाता है, अक्सर इसी ऋतु में ज़्यादा होता है, तो ये सिर्फ काम करती है। लेकिन दोस्तों ये ड्रग जो है शेड्यूल्ड ड्रग है, यानी कि प्रिस्क्राइब ड्रग है, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर आपको लेनी चाहिए। और ये बोतल जो है 100 ml में आती है। इसको यूज़ करने का तरीका बता दूँ तो ये इसको सेक्वल बिफोर यूज़, यानी कि एक हिला देने के बाद इसको यूज़ करना है। अब डोजेज की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे CPM 2 mg, यानी कि 5 ml है, 2 mg तो CPM का डोज 4 mg होता है। तो आप दोस्तों इसको 10 ml सुबह शाम ले सकते हैं। एडल्ट के लिए डोज है, यानी कि 10 ml आप सुबह शाम ले सकते हैं। अगर बच्चा है तो उसको 5 ml भी 2 टाइम दे सकते हैं। और छोटा बच्चा 5 साल से भी छोटा है, यानी कि 2 या 3 साल का, उसको 2.5 ml डोज सुबह शाम दिया जा सकता है। ये अगर ज़्यादा कफ की प्रॉब्लम है या फिर ज़्यादा खांसी आ रही है तो 3 टाइम भी दिया जा सकता है डोज। और ये सिर्फ कफ में काम करेगा या फिर सर्दी जुकाम में काम करेगा, लेकिन बुखार है साथ में तो ये काम नहीं करेगा। साथ में आपको पैरासीटामोल टेबलेट लेनी पड़ेगी अलग से। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से ये जायडस कैडिला की ओर से जो बनाई जाती है कैडेक्स सिरप काफ़ी अच्छी है और डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब भी की जाती है और इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है बाजार से। और ये मेडिकल स्टोर पर आपको मिल सकती है, लेकिन प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत पड़ेगी डॉक्टर की। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको कैडेक्स सिरप के बारे में पूरी जानकारी दी। आशा करो वीडियो पसंद आई होगी। कुछ कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका जवाब दूंगा। थैंक यू वेरी मच। तो दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो के नीचे दिए गए थंब बटन पर क्लिक करके इसे लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर करें। किसी भी एक व्हाट्सएप ग्रुप पर इसे आप शेयर कर सकते हैं, ताकि आपके रिलेटिव या आपके दोस्त इस वीडियो को देखकर कुछ जान सके, कुछ सीख सके और हमारे चैनल के साथ बने रहे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे कभी मिस न हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए। थैंक यू वेरी मच।